हेलो फ्रेंड्स, एक बार फिर आपका स्वागत है हेल्थ एंड होम्योपैथी विद डॉक्टर अंशु में। आज हम बात करते हैं रिकरेंट कोल्ड और कफ की। अगर आपको बार बार एहतियात बरतने के बाद भी कोल्ड यानी कि सर्दी जुकाम, खांसी और छींक की समस्या हो रही है तो क्या कारण हो सकता है? अगर आप बार बार खांस रहे हैं, छींक रहे हैं और आपको ऐसा लगता है कि किसी पर्टिकुलर सीज़न के आने पर या जब एक मौसम से दूसरा मौसम चेंज होता है तब आपको ये प्रॉब्लम हो रही है, तो ये आपकी एलर्जी भी हो सकती है। कोल्ड एलर्जीज़ की वजह से जब होता है तो उसकी मेन कॉजेटिव ऑर्गेनिज्म रहती हैं वायरसेस। वायरसेस एग्रावेट होती हैं अगर आप इंडोर या आउटडोर एलर्जेंस से आपको एक्सपोज़र मिल रहा है। एलर्जेंस वो सब्सटेंसेस हैं जो आपको एलर्जी आपकी बॉडी में प्रोड्यूस कर रहे हैं। ये एलर्जेंस डस्ट भी हो सकते हैं, पॉलन ग्रेन्स भी हो सकते हैं। सब्जी बन रही है घर में तो उसकी स्मेल से छींक आनी शुरू हो जाती हैं, ये उसकी भी हो सकती है। फ्रीक्वेंट कोल्ड, लगातार अगर आपको बार बार कोल्ड हो रहा है तो इसके मेन कारण हो सकते हैं या तो आप स्ट्रेस ले रहे हैं, या आप स्मोकर हैं, आप स्मोकिंग बहुत ज़्यादा करते हैं, आपकी नींद पूरी नहीं होती है, आप हेल्दी फूड नहीं खाते हैं, आप ज़्यादा टाइम इंडोर स्पेंड करते हैं और आपकी कोई भी फिज़िकल एक्सरसाइज नहीं है, या फिर आपको कोई ऐसी डिजीज़ है जिसने आपके इम्यून सिस्टम को वीक कर दिया है। अगर कोल्ड वायरसेस से आपकी बॉडी बार बार एक्सपोज हो रही है तो एक टाइम ऐसा आता है कि वो डिफेंस उसके अगेंस्ट डेवलप नहीं कर पाती है और आप कोल्ड से बार बार सफ़र करते रहते हैं। अधिकतर जो बच्चे केयर टेकिंग होम्स में रहते हैं, क्रैच में रहते हैं, उनकी इम्यूनिटी लो हो जाती है और वो भी बार बार कोल्ड, कफ, स्नीजिंग के शिकार होते हैं। देखा जाए तो लगभग 200 ऐसी वायरसेस हैं जो कि कोल्ड और कफ के लिए रिस्पॉन्सिबल होती हैं, बट ज़रूरी नहीं है कि इन 200 के लिए ही हमारी बॉडी ने डिफेंस मैकेनिज़्म डेवलप किया हो सकता है किसी एक आध वायरस के लिए हमारी बॉडी ने डिफेंस मैकेनिज़्म डेवलप नहीं किया और वही वायरस हमें बार बार अटैक कर रही है। अगर आपका कोल्ड 2 हफ्तों से ज़्यादा रहता है, बार बार होता है, तो ये आपको एलर्जी हो सकती है या फिर दूसरा कारण है कि आपको साइनोसाइटिस हो सकता है। अब बात ये आती है कि साइनोसाइटिस क्या होता है। साइनस कैविटीज़ होती हैं जो कि हमारे नेसल पैसेज में पाई जाती हैं। अगर ये कैविटीज़ किसी वायरल इन्फेक्शन, बैक्टीरिया इन्फेक्शन या फिर आपके किसी एलर्जी की वजह से इन्फ्लेम्ड हो जाएं तो, और ये ठीक ना हो पाए, बहुत लंबे टाइम तक ये इन्फ्लेम्ड होती रहें, तो ये हमारी साइनस का इन्फ्लेमेशन हो जाता है, जिस कंडीशन को हम साइनोसाइटिस कहते हैं। साइनोसाइटिस कोल्ड और एलर्जीज से मेन कॉज है इसकी। अधिकतर साइनसेस जो होती हैं अपने आप रिकवर कर जाती हैं, लेकिन जो साइनसेस अपने आप रिकवर नहीं करती हैं उनको प्रॉपर ट्रीटमेंट चाहिए। अगर आपकी साइनस 8 वीक से ज़्यादा है तो ये कोई अंडरलाइन इन्फेक्शन की वजह से भी हो सकती है। ये एक सेल्फ डायग्नोजेबल कंडीशन है, आप इसको अपने आप डायग्नोस कर सकते हैं कि मेरे को साइनस हो गया है या साइनसाइटिस की प्रॉब्लम है, क्योंकि इसमें आपकी रनी नोज़ के साथ हेडेक रहेगा, फेशियल पेन रहेगा, नाक बंद हो जाएगी जिसे हम नेज़ल कंजेशन कहते हैं, ग्रीन या येलो कलर का डिस्चार्ज नोज़ से आएगा, आपको पेन और टेंडरनेस चीक्स, आईज, फोरहेड में भी रहेगा, टूथ एक भी होगा आपको, और आपका टेम्परेचर बढ़ जाएगा। इस सिचुएशन में इसका ट्रीटमेंट लेना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है, क्योंकि अगर ये ट्रीट ना किया जाए तो ये कॉम्प्लिकेशंस भी क्रिएट करता है, जैसे पॉलिप्स, नेज़ल पॉलिप्स हो जाते हैं, डेविएटेड नेज़ल सेप्टम हो जाती है
और सीरियस एलर्जीज़ हो जाती हैं, क्योंकि हमारी जो साइनस है वो बार बार इन्फ्लेम्ड होने की वजह से उसकी इम्यूनिटी लो हो जाती है और वो प्रोन हो जाती है इन्फेक्शन कैच करने की। कई बार, हालांकि ये बहुत कम केसेस में देखा जाता है, लेकिन कई बार साइनस का इन्फेक्शन ब्रेन तक भी पहुंच जाता है। ब्रेन एब्सेसिस या मेनिंजाइटिस भी हो सकते हैं अगर प्रॉपरली हम टाइम पे इसे ट्रीट ना करें। साइनोसाइटिस को हमने 3 कैटेगरीज में कैटेगराइज किया है, एक्यूट, क्रोनिक और सब एक्यूट। एक्यूट अगर 4 हफ्ते या 4 हफ्ते से कम के लिए रहता है वो एक्यूट में आता है। अगर 3 मंथ्स तक रहता है तो ये क्रोनिक में आता है। अगर 1 से 3 मंथ तक ये परसिस्ट कर रहा है, कंटिन्यूअस है, तो ये सब एक्यूट आ जाता है। एक्यूट सबसे ज़्यादा कॉमन देखा जाता है और एक्यूट का मेन कॉज होता है वायरल इन्फेक्शन। बैक्टीरियल साइनोसाइटिस या फिर साइनोसाइटिस ड्यू टू बैक्टीरिया बहुत रेयर केसेस में देखी जाती है। अब अगर आप साइनस से पीड़ित हैं, आपको साइनोसाइटिस हो गई है, तो आपको क्या करना होगा? सबसे पहले तो अपनी साइनस को जो ड्राइनेस आ गई है, आपको ये ध्यान रखना होगा कि इसको हमें सूथ करना है, इसको हमें मॉइस्चराइज करना है, ना कि ड्राई करना है। और उसके लिए ज़रूरी होगा कि आप किसी भी ऐसी जगह पे ना जाएं जहां पर स्मोक हो या फिर जहां पे कोई पर्सन सिगरेट स्मोकिंग कर रहा हो। आप घर में अंदर ही रहें। अगर बाहर का पॉल्यूशन लेवल बढ़ा हुआ है, आप खुद स्मोकिंग करते हैं तो क्विट कर दीजिए। स्ट्रॉन्ग परफ्यूम्स का यूज़ नहीं करना है, टबैको नहीं खाना है। एल्कोहल बिल्कुल आपको विड्रॉल कर देनी है, क्योंकि एल्कोहल की ये प्रॉपर्टी है कि वो ड्राइनेस, जितनी भी म्यूकस मेम्ब्रेन हमारी बॉडी की हैं उनमें ड्राइनेस कर देती है। तो एल्कोहल से तो बिल्कुल आपको कट ऑफ हो जाना है। ज़्यादा से ज़्यादा आपको पानी पीना है। अगर आप गर्म पानी, उसमें अदरक और लेमन, इसका प्रयोग आप करेंगे तो ये आपकी ड्राइनेस काफ़ी हद तक दूर करेगा। आपको हर्बल टीज़ पीनी होंगी। आपको वो फूड प्रेफर करने होंगे जिन फूड में एंटी बैक्टीरियल प्रॉपर्टीज़ हैं, एंटी वायरल प्रॉपर्टीज़ हैं। जैसे रिफाइंड कार्ब्स नहीं खाने, आपको फैटी चीज़ें नहीं खानी, आपको शुगर कम लेना है, शुगर ज़्यादा नहीं लेना है, होल ग्रेन्स खाने हैं, आपको अंकुरित चीज़ें खानी है और आपको मैदा, आलू, ये सब चीज़ों से दूर रहना है। हरी सब्जियां खानी हैं आपको दही खानी है। दही का प्रयोग कर सकते हैं, लेकिन वो ठंडी ना हो और खट्टी ना हो। O6 फैटी एसिड वाली चीज़ें, जिनमें भी O6 फैटी एसिड है, उसको आपको अवॉइड करना है। अगर आपको नेसल कैविटी में पेन है तो आप उसकी गर्म सिकाई कर सकते हैं। आपको ब्रोकली, देन जैसे गाजर है, ये खानी है, हरी सब्जियां, और विटामिन C रिच चीज़ों का कंजम्पशन बढ़ा देना है। अगर आप ये थोड़े बहुत एहतियात करेंगे तो कहीं ना कहीं आपको साइनोसाइटिस की प्रॉब्लम से छुटकारा मिलेगा। अधिक जानकारी के लिए आप मेरा चैनल सब्सक्राइब करें और कमेंट बॉक्स में कमेंट करें। थैंक यू।